अब जो वीडियो आप देखने वाले हैं उसे क्यूबेक कनाडा के ब्रिकन लेक लॉज के कर्मचारी ओलिवर टोरियन द्वारा इत्तेफाकन फिल्माया गया है। इस क्लिप में आप एक शख्स को सामने स्थित हॉन्टेड लॉज में जाते देख सकते हैं। जैसे ही वो आदमी अंदर जाता है तभी पास खड़े पाइन ट्री पर जोरदार बिजली गिरती है, जिससे उसकी छाल और टहनियाँ टूटकर गिर जाती हैं और तो और एक बड़ा भारी भरकम हिस्सा नीचे गिर जाता है। सोचिए, वो आदमी अंदर जाने में थोड़ी और देर कर देता तो मंजर कुछ और होता।